बूथ सशक्तिकरण अभियान के लिए जोलजीबी में बीजेपी विधानसभा के कार्यकर्ताओं की हुई बैठक। जोलजीबी में बीजेपी जिला अध्यक्ष गिरीश जोशी की अध्यक्षता में बूथ सशक्तिकरण अभियान के तहत विधानसभा के कार्यकर्ताओं की बैठक हुई। पूर्व कैबिनेट मंत्री प्रदेश उपाध्यक्ष बीजेपी जिला प्रभारी बलवंत भोरियाल बतौर मुख्य अतिथि बैठक में मौजूद रहे। बूथ सशक्तिकरण अभियान के जिला संयोजक ब्लॉक प्रमुख धारचूला धन सिंह धामी, केएमबीएन के पूर्व निदेशक रमेश शाह, जिला उपाध्यक्ष महेंद्र बुदियाल के द्वारा बूथ सशक्तिकरण अभियान के विषय में जानकारी देते हुए बूथ स्तर पर आगामी चुनावों के लिए संगठन को मजबूत करते हुए कार्यकर्ताओं से जीत सुनिश्चित करने का आह्वान किया गया। इस दौरान विधानसभा के मंडल अध्यक्षों सहित अपेक्षित कार्यकर्ता बड़ी संख्या में मौजूद रहे। धारचूला में पहले दिन 901 छात्रों ने दी इंटरमीडिएट की बोर्ड परीक्षा। खंड शिक्षा अधिकारी आसाराम चौधरी ने दी जानकारी। धारचूला में आज से शुरू हुई इंटरमीडिएट की बोर्ड परीक्षा में पहले दिन शांतिपूर्वक परीक्षा संपन्न हुई। खंड शिक्षा अधिकारी आसाराम चौधरी ने बताया कि 11 सेंटरों में पंजीकृत 917 छात्रों में से कुल 901 छात्रों ने पहले दिन इंटरमीडिएट हिंदी की परीक्षा दी। 16 छात्र अनुपस्थित रहे। की परीक्षा में हमारे 11 सेंटर पर परीक्षा हुई है, जिनमें से कुल आज 917 बच्चे पंजीकृत थे परीक्षा के लिए, जिनमें से 901 बच्चे उपस्थित हुए हैं और 16 बच्चे एब्सेंट रहे हैं। पूरी शांतिपूर्वक रही परीक्षा, कैसी रही? हाँ, परीक्षा हर जगह पर शांतिपूर्ण तरीके से हुई है। 3-4 जगहों पर जो शीतल दस्ते के रूप में मैंने भी निरीक्षण किया है, हर जगह से व्यवस्था दुरुस्त पाई गई है। जवाहर सिंह नबियाल स्टेडियम में ओपन जिम का नगर पालिका अध्यक्ष राजेश्वरी देवी ने किया उद्घाटन। नगर पालिका द्वारा जवाहर सिंह नबियाल स्टेडियम में 2 लाख की लागत से लगाए गए ओपन जिम का आज पालिका अध्यक्ष राजेश्वरी देवी के द्वारा रिबन काटकर विधिवत उद्घाटन किया गया। इस दौरान उन्होंने कहा कि ओपन जिम के लगने से स्थानीय खेल प्रेमियों सहित सभी लोगों को स्वस्थ रहने में मदद मिलेगी। उन्होंने क्षेत्रवासियों से ओपन जिम का अधिक से अधिक लाभ लेने की बात कही। वहीं जिम का उद्घाटन हो जाने पर स्थानीय लोगों ने नगर पालिका का आभार व्यक्त करते हुए खुशी जताई। लोगों ने कहा कि ओपन जिम के लग जाने से लोगों को स्वस्थ रहने में मदद मिलेगी। इस दौरान अधिशासी अधिकारी पीएस बोरा सहित स्थानीय लोग भी मौजूद रहे। दारमा घाटी के नए ट्रैक रूटों पर निर्माण कार्य कराने की ग्रामीणों ने जिलाधिकारी से की मांग। द माउंटेन राइड के जयेंद्र फिरमाल के नेतृत्व में स्थानीय लोगों ने दारमा हवेली के अंतर्गत खोजे गए नए ट्रैक रूटों में मरम्मत सौंदर्यीकरण कार्य कराने हेतु जिलाधिकारी रीना जोशी को ज्ञापन सौंपकर मांग की। टीम के सदस्यों के द्वारा बताया गया कि 6 वर्ष की कड़ी मेहनत के बाद पूरी दुनिया में विलुप्त हो रहे हिम तेंदुए को दारमा घाटी में पहली बार कैमरे में कैद किया गया है। इस दौरान जिलाधिकारी सहित डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट ऑफिसर तथा जिला अध्यक्ष बीजेपी गिरीश जोशी को भी इस संबंध में स्थानीय ग्रामीणों के द्वारा ज्ञापन दिया गया। सभी के द्वारा हर संभव मदद दिए जाने का ग्रामीणों को आश्वासन दिया गया है। होली के दौरान मारपीट कर युवक की हत्या करने वाले 4 आरोपियों को मुंशियारी में पुलिस ने किया गिरफ्तार। 9 मार्च को चंद्रशेखर लसपाल निवासी सरमोली द्वारा थाना मुंशियारी में तहरीर दी गई थी, जिसमें होली के दौरान 4 लोगों द्वारा उनके भाई राजेंद्र उर्फ राजू लसपाल के साथ मारपीट कर गंभीर रूप से घायल कर दिया, जिसे प्राथमिक उपचार के बाद एम्स ऋषिकेश रेफर कर देने की बात कही गई थी। तहरीर के आधार पर थाना मुंशियारी में 4 नामजद लोगों के विरुद्ध धारा 323, 325, 504, 506 आईपीसी के तहत अभियोग पंजीकृत किया गया था। पीड़ित राजेंद्र सिंह की इलाज के दौरान मृत्यु हो गई, जिस कारण उक्त अभियोग में धारा 304 आईपीसी की बढ़ोतरी की गई। प्रभारी निरीक्षक थाना मुंशियारी संजीव कुमार के नेतृत्व में अभियुक्तों की गिरफ्तारी हेतु टीम गठित की गई। पुलिस टीम द्वारा अभियुक्त केदार सिंह मर्तोलिया, नारायण सिंह मर्तोलिया को गिरफ्तार किया गया तथा नामजद 2 आरोपी नाबालिग हैं, जिन्हें नियमानुसार संरक्षण में लिया गया है। अग्रिम कार्रवाई की जा रही है। गिरफ्तारी टीम में बीसी मासीवाल आदि लोग मौजूद रहे। ग्रामीणों ने काली नदी किनारे निगाल पानी में अवैध खनन करने का लगाया आरोप। उप जिलाधिकारी से की कार्रवाई की मांग। दुक्तू ग्राम प्रधान वीरेंद्र दुक्ताल के नेतृत्व में ग्रामीणों ने धारचूला मुख्यालय में उप जिलाधिकारी दिवेश सासनी को ज्ञापन सौंपकर एनएचपीसी का कार्य कर रहे एक ठेकेदार पर काली नदी में अवैध खनन करने का आरोप लगाते हुए क्षेत्र को खतरा होने की बात कहकर सख्त कार्रवाई करने की मांग की। ग्रामीणों ने निगाल पानी के आवासीय बस्ती के सुरक्षा की दृष्टि को ध्यान में रखते हुए शीघ्र सुरक्षा निर्माण कार्य कराने की भी प्रशासन से मांग की है।
मुंशियारी मंडल में भाजपा का शक्ति केंद्र सम्मेलनों का हुआ शुभारंभ। मौजूद रहे बीजेपी के प्रदेश उपाध्यक्ष। भारतीय जनता पार्टी मुंशियारी मंडल में शक्ति केंद्र जोसा एवं शक्ति केंद्र गोरीपार में सम्मेलन आयोजित किए गए। प्रदेश उपाध्यक्ष जिला प्रभारी बलवंत भोरियाल मुख्य अतिथि रहे। जोसा में मुख्य वक्ता अधिवक्ता हरीश चिराल एवं गोरीपार में धारचूला ब्लॉक प्रमुख धन सिंह धामी वक्ता रहे। शक्ति केंद्र सम्मेलन में भाजपा कार्यकर्ताओं ने उत्साह के साथ प्रतिभाग किया। जोसा शक्ति केंद्र की अध्यक्षता जसवंत भंडारी एवं गोरीपार शक्ति केंद्र की अध्यक्षता प्रयाग पालीवाल ने की। जोसा एवं गोरीपार में जगत सिंह कठायत, त्रिभुवन चिलकोटिया, प्रेम सिंह नेगी, दीवान सिंह कोरंगा, काली देवी, मोहनी देवी, कुमारी रेणु ने भाजपा की सदस्यता ग्रहण की। वक्ताओं ने बूथ स्तर पर संगठन को मजबूत करते हुए केंद्र और राज्य सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं को जनता तक पहुंचाने का संकल्प लिया। इस दौरान बड़ी संख्या में बीजेपी कार्यकर्ता मौजूद रहे। अपना बूथ सबसे मजबूत, अपना बूथ सबसे मजबूत, बूथ जीता चुनाव जीता, बूथ जीता चुनाव जीता, बूथ जीता चुनाव जीता।